मम्मा देखो ना, ये जो बीज है ना, मैंने इसे मिट्टी में छुपा दिया है। ये कोई आम का बीज है जो मुझे पीछे जंगल में कोने में पड़ा मिला था। क्या ये बड़ा होकर पेड़ बन जाएगा मम्मा? हाँ मेरी गुड़िया बेटी, जब धरती माँ के सीने में कोई बीज सच्चे मन से बोया जाता है ना, तो वो जरूर पेड़ बनता है। उसे सिर्फ मिट्टी में छुपा देने से काम नहीं चलेगा। उसे प्यार देना होगा, पानी देना होगा, उससे बातें भी करनी होंगी। वो भी हमारी तरह है, जिसे महसूस करने की जरूरत होती है। सच मम्मा, क्या पेड़ भी बातें करते हैं? मुझे तो कभी आवाज नहीं आई मम्मा। गुड़िया बेटी, वो बातें तो करता है मगर शब्दों में नहीं, वो एहसासों में बातें करता है। बस तू जब थकेगी वो तुम्हें अपनी छाया देगा, जब तुम्हें भूख लगेगी तो वो फल देगा, और जब तू रोएगी तो वो अपनी पत्तियों की सरसराहट से तुझे बहलाएगा। अरे वाह मम्मा, फिर तो मैं इस पेड़ को अपना सबसे अच्छा दोस्त बना लूंगी। बारिश में भी धूप में भी हम दोनों साथ साथ बड़े होंगे। रानो चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया आपस में ऐसी बातें कर ही रहे थे। वहीं पास एक पेड़ की डाल पर बैठे हुए कालू कौवा और गौरी कौवी ये सब देख रहे थे। कालू कौवा, जिसकी आवाज हमेशा तानों से भरी होती थी, और गौरी कौवी की आंखों में हमेशा जलन ही भरी रहती थी। गौरी, देखा तुमने, ये दोनों माँ बेटी तो जैसे फिल्म में जा रही हो। बारिश में बीज बो रही हैं। अरे बुद्धू कहीं की, इस मौसम में तो बीज सड़ जाते हैं। पक्षियों को घर की चिंता करनी चाहिए, पेड़ उगाने की नहीं। बेवकूफ कहीं की। हाँ कालू जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, लेकिन ये रानो खुद को बहुत सियानी समझती है। हर बार कुछ न कुछ नया करके जंगल की नजरों में आना चाहती है। अब देखना, आम का पेड़ लगाएगी, फिर फल खाएगी और हमें दिखाएगी भी नहीं। गौरी, हमसे पहले कोई फल नहीं खा सकता। जब पेड़ बड़ा होगा ना, हम सबसे पहले धाबा बोलेंगे। हाँ कालू जी, और कहेंगे कि हम तो सिर्फ छाया लेने आए थे। ऐसे ही धीरे धीरे कुछ समय बीत जाता है। समय के साथ साथ नन्हा पौधा बारिश में हरा भरा हो चुका था। उसकी नाजुक शाखाएं ऊपर की ओर बढ़ रही थी। मेरे प्यारे दोस्त, ये लो पानी पी लो। ये पानी बिल्कुल ताज़ा है। माँ ने कहा था बारिश का पानी सबसे मीठा होता है। आप खूब पानी पियो। अरे गुड़िया बेटी, तुम तो मेरी बेटी नहीं बल्कि किसी बाग की माली हो। देखो बेटा, जितना तुम इस पेड़ को दोगी ना, ये तुम्हें लौटाकर उससे ज्यादा देगा। और एक दिन तुझे देखकर पूरा जंगल कहेगा ये वही आम का पेड़ है जो गुड़िया ने उगाया था। हाँ मम्मा, ये आम का पेड़ और मैं, हम दोनों तो पक्के दोस्त हैं। और आप देखना, हम दोनों साथ साथ बड़े होंगे। बड़े होकर भी मैं कभी इसका साथ नहीं छोड़ूंगी, और ना ये मेरा। एक रात जब रानो चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया अपने घोंसले में सो रही थी, उसी रात तेज मूसलाधार बारिश शुरू हो जाती है। बारिश और गड़गड़ाहट वाला तूफान जंगल पर टूट पड़ता है। रानो चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया का जो घर था वो भीग चुका था। मम्मा, मम्मा, पानी टपक रहा है छत से और बाहर बहुत तेज हवा चल रही है। मम्मा, मम्मा, मुझे डर लग रहा है। डरो मत गुड़िया बेटी, मैं हूँ ना आपके साथ, लेकिन हमें कुछ करना होगा। अब ये छत और ये घोंसला हमें बचा नहीं सकता। हमें सूखी जगह ढूंढनी होगी गुड़िया बेटी। मम्मा, हम कहाँ जाएंगे? और हमारा वो आम का पेड़, मम्मा, अगर वो बारिश में बह गया तो? नहीं मम्मा, मैं उसे छोड़कर नहीं जाऊंगी। मम्मा, क्या हम उसे साथ नहीं ले जा सकते? नहीं गुड़िया बेटी, पेड़ को हम अपने साथ नहीं ले जा सकते। उसके लिए ये धरती जरूरी है। लेकिन अगर तूने उस पेड़ को दिल से उगाया है बेटा, तो वो किसी तूफान से नहीं डरेगा। वो जरूर बचेगा मेरी बच्ची। वहीं दूसरी ओर कालू कौवा और गौरी कौवी भी बैठे हुए थे। कालू जी, घोंसला तो टूट गया, सारे पंख बारिश के पानी में भीग गए हैं। हाँ गौरी, हमें जल्द से जल्द किसी पेड़ से लकड़ियाँ काटनी होंगी और अपनी छत को फिर से सही करना होगा। और ऐसे ही कालू कौवा और गौरी कौवी उड़ते हुए भीगते हुए सीधे रानो चिड़िया के आम के पेड़ के पास पहुँच जाते हैं। अब उन्हें बस एक ही चीज चाहिए थी, लकड़ी और सुरक्षा। गौरी, चुपचाप एक डाल काट लेते हैं। रानो को तो पता भी नहीं होगा कि पेड़ कितना बड़ा हो गया है। वो तो कहीं अपने घोंसले में दुबकी बैठी होगी अपनी छोटी सी चिड़िया के साथ। हाँ हाँ कालू जी, और ये डालियाँ भी कितनी मोटी हैं। अगर इनकी 2-3 टहनियाँ मिल जाए तो हमारा छप्पर तो फिर से खड़ा हो जाएगा। और फिर कालू कौवा अपने पंखों से उस पेड़ की टहनी काटने ही वाला था, तभी आम के पेड़ से एक रहस्यमयी रोशनी निकलती है और उस पेड़ से एक गूंजती हुई आवाज आती है। जिसने मुझे बचपन में बोया, जो मुझे बारिश से ढकती रही, उनकी गैरहाजिरी में तुम मेरी टहनियाँ काटने आए हो। क्या तुम्हारे अंदर थोड़ी भी शर्म नहीं बची? ये पेड़ तो बोल रहा है गौरी। हाँ कालू जी, लगता है ये पेड़ ही बोल रहा है। हाँ मैं बोल सकता हूँ और सुनता भी हूँ। मैंने उनकी बातें सुनी है, जिसने मुझे प्यार से बड़ा किया। और अगर तुम मेरी डाल काटोगे तो तुम्हारी छत तो गिरेगी ही, तुम्हारी आत्मा भी भीग जाएगी। कालू चलो यहाँ से, ये पेड़ तो कोई जादुई लगता है। भागो यहाँ से कालू जी। हो गौरी, चुपचाप हो जाते हैं, कहीं ऐसा ना हो पिछली बार की तरह ये पेड़ हमें पीट डाले। और फिर ऐसे ही कालू कौवा और गौरी कौवी दोनों डरकर वहाँ से भाग जाते हैं। ऐसे ही सुबह हो जाती है। सुबह तेज धूप निकली थी, बारिश रुक चुकी थी। अपने पेड़ की छाया में रानो चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया, साथ में बंटी कबूतर और मिठू तोता, वे सब साथ में बैठे हुए थे। अरे
रानो, तुमने तो सच में कमाल कर दिया। जब सारा जंगल भीग रहा था तब तेरी बेटी गुड़िया का लगाया हुआ पेड़ हमें आराम दे रहा था। हाँ हाँ, हमने तो सिर्फ ऊंचाई देखी थी, तूने जड़ें बोई थी। तेरी मेहनत अब सबके लिए छांव बन चुकी है। इतनी तेज धूप में हमें इस पेड़ से बहुत सहारा मिला है। सच में रानो, तेरी बेटी गुड़िया तो कमाल की है। मिठू भैया, बंटी भैया, मैंने कुछ भी नहीं किया। ये सब तो मेरी गुड़िया ने किया है। इसने एक नन्हा सा बीज बोया था, उसी ने हमें ये घर दिया। जब हम दिल से प्रकृति से रिश्ता जोड़ते हैं तो वो भी हमारे लिए तैयार हो जाती है। मम्मा, क्या मैं इस पेड़ को गले लगा सकती हूँ? ये पेड़ मेरा सबसे अच्छा दोस्त है मम्मा। हाँ गुड़िया बेटी, ये पेड़ आपका सबसे अच्छा दोस्त है और हमें पेड़ों से दोस्ती करनी चाहिए, उनका ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि पेड़ हमें छाया और साथ दोनों देते हैं। और मम्मा, मीठे फल भी देते हैं। हाँ मेरी गुड़िया बेटी। और फिर रानो चिड़िया अपनी बेटी गुड़िया को अपने सीने से लगा लेती है। कालू कौवा और गोरी कौवी को अब पछतावा हो रहा था। वो दोनों उड़ते हुए रानो चिड़िया के पास आते हैं और उससे माफी मांगते हैं। रानो बहन, हम बहुत ज्यादा शर्मिंदा हैं। हमने हमेशा तुम्हारा मजाक उड़ाया, तुम्हारी मेहनत को मेहनत नहीं समझा। कृपया हमें माफ कर दो रानो बहन। हाँ रानो बहन, कृपया हमें माफ कर दो। हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। आज के बाद हम भी पेड़ लगाएंगे। तुम सबकी तरह हम भी इस जंगल को और ज्यादा खूबसूरत बनाएंगे। गोरी बहन, कालू भाई, रात का भूला अगर सुबह को घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते। और ऐसे ही जंगल के सभी पक्षी हमेशा हंसी खुशी रहने लग जाते हैं।